हेलो फ्रेंड नमस्कार जय जगन्नाथ मु लुपिन आपण मानकु स्वागत करुछि मो यूट्यूब चैनल को। तो सबुदिन परी मु आज भी आपण मानक पई नहीं एसेछि गोटे होम रेमेडी जोटा कि आपणकर कफ पाई। हाँ सांग माने तो आपण माने कफ को नहीं कि चिंता अछंती कि तो आउ चिंता करिवार किछि कथा नाही। तो मु आज आपणकर किछिटा रोषेई घररू सामग्री नहीं कि मु आपण मानकर पुराणु पुराणा कफ को आज दूर करदेवी। तो चलतु आपन लेट न करिकी मु आपण मानकु वीडियो स्टार्ट करी। तो आपण माने यही उपाय जानिबा पई वीडियो को आपण माने स्किप न करिकी फास्ट और लास्ट से देखंतु। तो आपण मानकर सबु समस्यार समाधान आज गोटे वीडियो रे ही आपणकर समाधान हो जिवो। तो आपण माने कफ को लेकिन बहुत चिंतार थे जोटा कि बहुत सारा कफ आमर तंटी रे जमिले आमको निश्वास नवापाई बहुत सारा असुविधा होता है। तो खास करी आपण माने जिते राति शोई तो जदि कफ जमिला तो आपण माने राति निश्वास प्रश्वास नवापाई बहुत सारा असुविधा होता है। छोट पिला माने भी बहुत सारा असुविधा होता। तो आज सबू असुविधार समाधान आज नहीं आसी। तो चलतु आम लेट न कर स्टार्ट करवा। तो देखु ये मु फास्ट नहीं आसी आपण मानक पई अदा। तो अदा आपण मानकर घरोई मिल जाव अति सहजरे। तो किसी अदा को मु एठी काटिकी रखी। तो आपण मैंने चाहिए अदा को छेचिकी रखिए। तो सेकेंड है आमर तेजपत्र। तो तेजपत्र टी मुझे गोटे ता सहित थार्ड आमर दरकार मिश्री। तो तेजपत्र को मु छोटे छोट काटिकी रखी। तो अदाटा आमर गैस्ट्रिक पाई भी बहुत काम दिए। मिश्री ठंडा जर काश रे बहुत सारा हेल्प करे आमको। तेजपत्र भी बहुत सारा आमको हेल्प करे काश एवं ठंडा जर पाई। तो देखु एबे मु गोटे पात्र नहीं गली। तो से पात्र रे एबे बसई देली गोटे पात्रटे। तो सीधे मु देवी गोटे ग्लास पानी। तो गोटे ग्लास पानी को आपण माने फुटे कि आधा कप करेंगे। तो फुटी फुटी जो 10 मिनट आपण माने फुटेबे ताकू। तो देखु एबे मोर पानीटा गरम हो सारी। तो एबे मु कौन करी ना आमे जो सामग्री रखी से गुड़ा को आमे पकईदबा। फास्ट मु कौन करी ना ए मु पकईदेवी तेजपत्र। तो तेजपत्र काटिकी रखी सब मु पकईदेवी। तो ये मु पकईदेवी से काटिकी रखिथिबा अदा को। तो एबे मु पकईदेवी रखिथिबा मिश्री खंडे को। हाँ सांग माने तो तीनटा ही जिनस आपण मैंने आपणकर पुराणु पुराणा रोग को भल करें। तो सब मु पकईदेली। तो ये मु कौन करी ना ताकू एबे 10 मिनट पाई ताकू फुटिबा को देवी। तो जिथे पर्यंत आमर गोटे ग्लास माने पानीटा आमर आधा कप पर्यंत न होईची। तो से लगी आपण मैंने फुटेबे मिनिमम आपण ताकू 5 ରୁ 10 मिनट जाए फुटेबे कम आंचरे। तो सेटा जिते संपूर्ण भाव में सबु जिनस सीझी जाइथिबो। तो हो जिते संपूर्ण भाव में तो आपण मैंने उषुम उषुम करके पी पारे सकाळे। तो सकाळे आपण मैंने जो चा पीउछंती तो चाह न पीकी गोटे कप आपण मैंने निहाती ट्राए करूँ। तो निहाती आपण मानक पई वीडियो हेल्पफुल हम तारे जी भी सबू पड़ी आमर होम रेमेडी। तो आपण देह पाई बहुत सांग माने भल। तो आपण मैंने 4 ରୁ 5 दिन पीला पर ही आपण मैंने जानीपर। तो देखु ये आमर संपूर्ण माने रेडी हो सारी। तो एबे मु कौन करी ना ताकू गोटे कप रे लिकाटी देवी। तो कप रे एबे मु छांकी साइलेनी। तो मोर रेडी होईकला आपणकर पुराणु पुराणा रोग कफ पाई होम रेमेडी। तो संपूर्ण भाव रेडी हो सारी। तो यार टेस्ट भी मु भी निजे पीकी अनुभव करी। मोर बहुत सारा कफ प्रोब्लेम थिला पीवा द्वारा मत बहुत भल लगुच। तो आमे कौन करवा ना फोर्थ रे आमर गोटे सामग्री दरकार सेटा हला मोहो। तो मु पकेबी मोहु आमर श्वास रोग पर आपण मैंने छुआटी बेलू जानी जी भी बड़ गुरुजन मैंने थे जनाऊे। तो मोहुटा आमर माने श्वास रोग पर निहाती दरकार जोटा कि छुआ मैंने
तुलसी पत्र महू खाती जोटा कि बहुत भल हेल्पफुल लगे देहपाई। तो महू मु गोटे स्पून पकईदेली तो ताकू भल भाव में गोलैदेवी। तो संपूर्ण भाव में गोलला देखूँ पूरा रेडी हो सारी गोटे माने चा टाइप हो जाइए। तो आपण में निश्चिंत आपको थे ट्राए करूँ बहुत हेल्पफुल हम आपण मानी। तो आज तो मुझे मो रेमेडीटा आपण मानक बतईली घरे निहाती ट्राए करूँ वीडियो निहाती आपण मानक भल लगी बहुत हेल्पफुल भी अच्छी। तो जदि थे ट्राए करूँ जदि आपन को भल लगुच भिडटी तो निहाती लाइक शेयर सब्सक्राइब करूँ। रही पुणी देखा नुआ वीडियो।